दोस्तों इस तकनीक को आपको पता ही है कि कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट कहते हैं। अब कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट के हम इस वीडियो में लाभ देखेंगे। तो सबसे पहला लाभ है इसका माइग्रेन एवं गर्दन से संबंधित सिर दर्द को कम करने में मदद करता है। दूसरा लाभ है इसका आपकी मुद्रा में सुधार होती है। तीसरा लाभ है दर्द कम होता है और आपकी रीढ़ और अन्य जोड़ों की गति की सीमा में सुधार करता है। और चौथा लाभ है इसका कि ओस्टियो आर्थो आर्थराइटिस जैसी दीर्घकालिक स्थितियों के लक्षणों को कम करता है। और इसके साथ में भी फ्रस्ट्रेशन या बॉडी रिफ्रेशमेंट में भी यह लाभदायक तकनीक है कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट।